नमस्कार, मैं शफ़ी सिद्दीकी। पीएनएन में आपका स्वागत है। पीएनएन के स्वास्थ्य चर्चा पर आज हम बात करेंगे टीबी बीमारी को लेकर। टीबी बीमारी आजकल शहर में, खासकर जो फरीदाबाद शहर है, ये इंडस्ट्रियल एरिया हब है और यहाँ पे सुनने में आता है, टीबी डिपार्टमेंट के जो अधिकारी हैं इनसे बात करने पे पता चला है कि इस एरिया में, खासकर फरीदाबाद सिटी में, टीबी के मरीज़ बहुत ज़्यादा निकल कर सामने आ रहे हैं। तो आइए हमारे साथ टीबी के डिपार्टमेंट के अधिकारी हैं और हम इस टाइम पे हमारे पास डॉक्टर भी हैं जो टीबी के बारे में हमें बताएंगे कि टीबी बीमारी क्या है और टीबी के लक्षण क्या है, ये बीमारी लोगों में बहुत तेज़ी से क्यों फैल रहा है। इन सारे सवालों को जानने के लिए आइए हम बात करते हैं टीबी के अधिकारी से। मेरा नाम डॉक्टर शीला भगत है। मैं डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर हूँ टीबी और HIV की। ये टीबी की जो बीमारी है लोगों में आजकल जो फैल रहा है बहुत तेज़ी से, इसके पीछे क्या कारण है और कैसे पहचाना जा सकता है कि ये बंदा, इनको टीबी हुआ है? टीबी एक संक्रामक रोग है जो हवा के द्वारा फैलने वाली बीमारी है। एयरबॉर्न इन्फेक्शन है। कोई भी इंसान अगर सांस ले रहा है हवा में तो उसकी इम्यूनिटी अगर किसी की डाउन है तो वो आराम से वो इन्फेक्शन कैच कर लेता है। तो ये गरीब तबके में ज़्यादा देखी जाती है क्योंकि इनके थोड़े से खान पान लो स्टैंडर्ड के होते हैं और ये अच्छे खान पान नहीं, डाइट नहीं रख पाते हैं, तो इस वजह से इनमें ज़्यादा, और ये क्लस्टर्स में रहते हैं, गरीब तबके के हैं तो इनके जो क्लस्टर्स में रहने से होता है इन्फेक्शन बहुत जल्दी ट्रांसमिशन हो जाता है। तो इसके टीबी के लक्षण 4 होते हैं। सबसे ज़्यादा कि हमें पहचानना है कि खांसी अगर 2 हफ्ते से ज़्यादा हो रही है, बुखार उतर नहीं रहा और 15 दिन से ज़्यादा हो गए हैं, तो हम समझ सकते हैं कि ये टीबी है। अचानक से वजन लॉस हो रहा है और रात में पसीने आ रहा है, तो ये टीबी के लक्षण हो सकते हैं। तो हमें नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में जाकर इनको हम यही सलाह देते हैं कि आप आएँ और मुफ्त इलाज यहाँ होता है, मुफ्त टेस्टिंग हो रही है और हमारे यहाँ CB नेट मशीन भी लगी जिससे हम MDR के टीबी को पहचानते हैं। तो ये यहाँ पर बहुत बड़ी सुविधा है। कई बार ये भी देखा गया है, जैसे कि पता चला है कि यहाँ फरीदाबाद शहर में टीबी के मरीज़ ज़्यादा उभर कर आ रहे हैं या टीबी की ज़्यादा मरीज़ हैं, तो टीबी की जो ज़्यादा मरीज़ आ रहे हैं निकल के, उसके लेके क्या है, क्यों ऐसे जो टीबी के मरीज़ निकल के आ रहे हैं? और इसके साथ साथ मुझे एक निक्षय पोषण योजना है जो सरकार की तरफ से चलाया जा रहा है, इसके बारे में आप हमें थोड़ा बताइए। जी, यहाँ पर सबसे ज़्यादा मरीज इसलिए हैं कि डिस्ट्रिक्ट भी बड़ा है और यहाँ माइग्रेटरी पॉपुलेशन है, तो बाहर के लोग आते हैं और कंस्ट्रक्शन साइट्स है, ऐसे अर्बन स्लम्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। इस वजह से टीबी के मरीज, और हम टाइम टू टाइम हर जगह जाकर अवेयरनेस कैंप लगाते हैं जिससे लोगों में जागरूकता फैली और वो हमारे पास अपने आप भी आते हैं। ये अवेयरनेस की वजह से बहुत सारे मरीज आ रहे हैं। और निक्षय पोषण योजना जो प्रधानमंत्री जी के अनुसार उन्होंने एक ये किया था कि हम 2025 तक टीबी को एलिमिनेट कर देंगे भारत से। तो उसके कारण इन्होंने बताया कि जब ये बीमारी एक डाइट की वजह से भी होती है, ख़राब खाना खाने से, तो इन्होंने 500 रुपये हर मरीज को बोला है कि 500 रुपये महीने उनको मिलेंगे डाइट के लिए, पोषण, इसलिए इसे निक्षय पोषण योजना है और हर मरीज को हम दे रहे हैं। अभी तक हमने बहुत सारे मरीजों को दे दिए हैं पैसे। ये भी बताया जाता है कि इसमें ज़्यादा प्लस पॉइंट उनके लिए भी है कि कुछ लोग जो इन्फॉर्मेशन देते हैं कि भाई इनको मरीज है, ये टीबी की मरीज है, तो उनको भी पैसे दिया जाता है। या फिर जो डॉट सेंटर बनाया गया है तो उनके भी जो डॉट सेंटर जिनके वहाँ इम्प्लीमेंट है या लगाया गया है उनको भी पैसे दिया जाता है। तो ऐसा क्यों सरकार इनको क्यों पैसे दे रही है? उनको पैसे सरकार इसलिए दे रही है कि पहले तो हम मरीजों को 500 रुपये महीने, जो हमें इन्फॉर्मेशन देता है इसका हमारे पीछे मकसद यही है कि वो मरीज ज़्यादा से ज़्यादा हमें आ जाएं, हमारे पास आएँ और अपनी ट्रीटमेंट कराएं। तो 500 रुपये जो इन्फॉर्मेशन हमें दे रहा है कि इसको है बीमारी या आकर यहाँ टेस्ट करवाता है, तो हम उसको भी 500 रुपये महीने देते हैं, लेकिन वो वेतन वाला आदमी ना हो। आपके अभी तक कितने डॉट सेंटर बनाए गए हैं? जो फरीदाबाद ज़िले में कितने डॉट सेंटर हैं? हमारे पास वैसे ट्यूबरकुलोसिस यूनिट 9 है और हर एरिया में डॉट सेंटर इसलिए बनाया जाता है ताकि मरीजों को ज़्यादा दूर ना जाना पड़े, वो अपने नज़दीक के कम से कम आधे किलोमीटर की दूरी पर वहाँ जाकर सामने से दवाई खा लें और हम उनको अच्छे से मॉनिटर कर सकें। मैडम, एक चीज़ और देखा गया कि जो आप बता रहे हैं कि मरीज जो हैं टीबी के वो निकल कर आ रहे हैं, उभर कर सामने आ रहे हैं, तो ऐसा है कि इस तरीके से तो जो मरीज हैं टीबी के वो तो प्राइवेट हॉस्पिटलों में भी जाते होंगे, तो क्या ये जो प्राइवेट हॉस्पिटल हैं टीबी की मरीज को लेके, क्या आपके साथ में किस तरीके से तालमेल है, किस तरीके से उनका कोलैबोरेशन है टीबी के स्पेशली मरीज को लेकर?
टीबी के मरीज प्राइवेट सेक्टर्स में भी ऐसा माना गया कि जितने पेशेंट हमारे पास हैं उतने ही प्राइवेट सेक्टर्स में भी होंगे। इसी वजह से उनके ऊपर एक मैंडेटरी है कि वो हमें नोटिफाई करें। सारे टीबी के मरीज जो उनके पास हैं वो सेक्शन 269 एंड 270 आईपीसी के अंडर उनको नोटिफाई करना अनिवार्य है। अगर वो नोटिफाई हमें नहीं करते, हमें मरीजों के बारे में नहीं बताते हैं, तो उन्हें 6 महीने से लेकर 2 साल तक की भी सज़ा हो सकती है। इसी वजह से यहाँ के फरीदाबाद के जो भी प्राइवेट डॉक्टर्स काफ़ी हद तक हमें कोऑपरेट कर रहे हैं और मरीजों को भेज रहे हैं हमारे पास, नोटिफाई कर रहे हैं। एक निक्षय पोर्टल है, उसके ऊपर वो डायरेक्ट ऑनलाइन कर देते हैं या हमारे पास हार्ड कॉपी भी भेज देते हैं। मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो मरीज है, अगर कोई नया मरीज है, अगर उसे डाउट है तो कैसे आपके वहाँ आने के लिए क्या प्रोसीजर है और कैसे उसको आप पेशेंट हमारे देखिए टीबी डिपार्टमेंट है, यहाँ पर पेशेंट डायरेक्ट भी आ सकता है, किसी के थ्रू आशा वर्कर की सलाह से आ सकता है, फील्ड से आता है तो वहाँ के एमओ हम हमारे पास रेफ़र करते हैं, या वहाँ अब तो एमओ वहीं पर टेस्ट कर लें, उनको शक होता है तो वहीं पर टेस्ट करा लें, उनके स्पुटम को हमारे पास भेज दें। हम यहाँ पर सबसे पहले स्पुटम टेस्ट माइक्रोस्कोप से करवाते हैं, उसके बाद सीबीनेट पर भेजते हैं, जो कि मैंडेटरी है हमें कराना है, क्योंकि हर टीबी के मरीज को रिफैम्पिसिन रेसिस्टेंट जानने का अधिकार है। तो अब ये बता दीजिए कि जो लोग हैं, मरीज हैं टीबी के, क्या उनके लिए कोई चार्ज भी करा जाता है या चार्ज नहीं है? तो जब टीबी के जो मरीज हैं जो अपने यहाँ से या डॉट सेंटर से दवा लेके जाते हैं तो उनको खाने के लिए आप क्या सजेस्ट करते हैं? टीबी के मरीजों के लिए जो भी दवाइयाँ आती है सब बिल्कुल फ्री आती है, कोई भी टेस्टिंग हो रही है, सारे सब कुछ फ्री सुविधा है। और जगह जगह स्वास्थ्य केंद्र बने हुए, नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में उनको सलाह दी जाती है वहाँ जाएं, और डाइट के लिए उनको 500 पर मंथ दिए जाते हैं, जो उनको पौष्टिक खाना खाना होता है, जैसे कि प्रोटीन, अपने डाइट में प्रोटीन शामिल करें। उनके लिए अगर अंडे खाते तो अंडे, हरी साग सब्जी खाएं, इस पर अपने खुराक पर वो ध्यान दें और शराब तंबाकू का सेवन ना करें। जिस तरीके से आपने सुना, डॉक्टर ने बताया कि टीबी की जो बीमारी है खासकर है तो बहुत भयानक, लोगों को इसके बारे में बहुत ज़्यादा जागरूकता के लिए सरकार भी एक्टिव है, सरकार भी तरह तरह की स्कीम चला रही है। यहाँ तक कि लोगों के जो टीबी के मरीज हैं उनको खाने के लिए सरकार उनके खर्चे भी उठा रही है। तो अब देखना यह है कि क्या लोग इस सरकार की स्कीम को, या फिर जो एक प्रॉपर डिपार्टमेंट, टीबी का एक डिपार्टमेंट बना दिया गया है, दवा भी फ्री दी जा रही है, तो क्या लोग अभी अवेयरनेस लोगों में आती है कि नहीं? लोग इस भयावह बीमारी से बचने के लिए क्या सरकार के साथ साथ समाज में और बीमारी ना फैले, इससे बचने के लिए लोग आगे निकलकर कदम मिला रहे हैं कि नहीं मिला रहे हैं? कैमरामैन शशि प्रकाश के साथ मैं शफी सिद्दीकी। देश दुनिया की हर लेटेस्ट खबर देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल PNN को और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।